हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोस्तों कैसे आप लोग अपने मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। तो इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो कई बार क्या होता है ना कि आपके मोबाइल पर साउंड में प्रॉब्लम आता है। यहाँ पर कई बार अपने आपके मोबाइल पर बिल्कुल भी साउंड नहीं आता है या तो फिर धीमा धीमा साउंड यहाँ पर आता है। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको क्या-क्या करना पड़ेगा, चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन के स्पीकर को चेक कर लेना है। कई बार क्या होता है कि अगर आपके मोबाइल के स्पीकर में धूल वगैरह जम जाते हैं, बहुत दिनों से आप जो है उसको साफ वगैरह नहीं करते हैं, तब आपको जो है ये प्रॉब्लम आता है कि आपके मोबाइल का स्पीकर जो है उसमें जो है धीमा-धीमा आवाज़ आता है। तो सबसे पहले अगर आपके फ़ोन के स्पीकर पर धूल वगैरह यहाँ पर जो है डस्ट वगैरह हो चुका है तो उसको आप लोग यहाँ पर साफ़ करिए। साफ़ करने के बाद देखिएगा कि आपके फ़ोन का स्पीकर में आवाज़ जो है थोड़ा से बढ़ जाएगा, ठीक है? तो इस तरीके से आपको चेक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अगर गलती से कोई सेटिंग किया होगा, जिसके वजह से आपको लग रहा है कि आपके फ़ोन का स्पीकर यहाँ पर कम हो चुका है, तो ऐसे में दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को रीसेट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग को लॉन्ग प्रेस करिए और यहाँ पर ऐप इन्फॉर्मेशन पर जाइए। यहाँ पर आने के बाद आपको अपने मोबाइल में स्टोरेज पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पर स्टोरेज एंड कैचे पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको क्लियर कैचे कर देना है। तो क्लियर कैचे कर लेना है और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद फ़ोर्स स्टॉप भी कर देना है। ओके, तो इस तरीके से दोस्तों आपको कर लेना है। करने के बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करिए। रिस्टार्ट अगर नहीं करना चाहते हैं तो अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करके दोबारा से ऑन करिए। तो ऐसा करने से प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। और कई बार क्या होता है कि आप लोगों के फ़ोन पर अगर सॉफ्टवेयर अपडेट आता है और आपने अगर अपडेट नहीं किया रहता है, तो भी आपको प्रॉब्लम आता है। तो आप लोग ना अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर को अपडेट करिए। सॉफ्टवेयर आपको हमेशा अप टू डेट रखना है, जब भी अपडेट आता है तो अपडेट करिए। इससे आपका जो प्रॉब्लम है, वो बिल्कुल भी जो है कोई प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा और आपका प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगा, ठीक है? तो ये सभी चीज़ें आपको यहाँ पे ध्यान रखनी पड़ती है और कई बार आपके मोबाइल का जो स्पीकर हो सकता है वहाँ पर क्रैक वगैरह आ गया हो या तो फिर फिजिकली कहीं पर डैमेज हो चुका हो। तो जो भी फिजिकली डैमेज होता है ये सभी चीज़ें जो है हार्डवेयर का प्रॉब्लम रहता है। तो ऐसे में आपको अपने मोबाइल को अपने आसपास के सर्विस सेंटर में ले जाना पड़ेगा, तभी वहाँ से जो है आपको रिपेयर करके दिया जाएगा। तो ये सभी चीज़ें दोस्तों आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, तभी जो है आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा।